And let me tell you that with the blessings of our Honorable Founder President, Dr. Ashok K. Chauhan, sir, and our Revered Chairman, Dr. Asim Chauhan, sir, and our Honorable Chancellor, Dr. W. Selvamurthy, sir, and our Honorable Vice Chancellor, Professor R. K. Pandey, sir. And on behalf of the entire Amity family, we welcome you once again to this webinar. And because a number of participants, they are participating, some of the prospective students are there, some of the faculty members are there, and many people, they are going to listen to us. So let me just give a brief profile. That means let me read out the brief profile of Mr. Amjad. Mr. Amjad Khan is a filmmaker, and who has now is the founder and the partner of Twin Clem Pictures, and which is based in Mumbai. So Mr. Amjad has worked in different platforms, starting from the advertising field to the filmmaking. And basically his interest is creativity. So as we know that creativity that plays a very important role so far as filmmaking is a concern, and so far as journalism and mass communication is concerned, and so far as the whole organization of any media organization concerned, creativity plays a very important role. And is having a grip over both writing as well as production, as well as in planning as well. So Mr. Amjad and my participants, let me tell you what the school has been doing. I'm telling you, sir, Amity University Chhattisgarh and Amity University as a whole, that we have been organizing a number of webinars, a number of workshops, seminars for the benefit of our students, the existing students, as well as the benefit of our stakeholders, that may be our faculty members, that may be the parents, and that may be anyone interested to participate. They can participate and they can learn, they can listen to the great minds and the great things. So, the Walt Disney once said, we do not make movies to make money. We make money to make more movies. So this is what a famous statement given by Walt Disney. So as a filmmaker, when you are starting your journey, it includes multiple aspects of filmmaking, starting from your script writing to your screenplay, production, many things are involved. So now I request Mr. Amjad, and once again, I welcome you to this platform. I request, because we have Mr. Amjad, one of the, that means a professional in filmmaking. And I request Mr. Amjad to take on the, sir, it's over to you. Thank you, sir. Sorry to intervene. And once again, the participants, they have joined. So I request the participants, Mr. Amjad is going to speak maybe about 15, 20 minutes or 30 minutes or 40 minutes. This is for 1 hour duration. And whosoever, that means the participants, if you are having any questions, please drop your questions in the chat box or in the Q&A, so that we will take up to Mr. Amjad, and Mr. Amjad will be going to answer all your questions, and it is going to be a more interactive platform. Thank you so much, Mr. Amjad. Once again, it's over to you. Thank you, sir. Thank you, Amity University. So, सबसे पहली जो चीज मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ, एक बहुत अच्छी बात है अभी कि मीडिया फिल्म इंडस्ट्री एक प्रोफेशन के तौर पर आ रही है अभी. पहले तो ये करियर ओरिएंटेड एस्पेक्ट था, है ना, प्रोफेशनलिज्म इसमें जो अभी पिछले 10-15 साल से 20 साल से शुरू हुआ है. मॉस्कॉम के स्टूडेंट्स आ रहे हैं, डायरेक्शन, राइटिंग और बाकी चीज़ों को लोग सीख रहे हैं आके. सो एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है स्टोरी, कहानी एक इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारी लाइफ में कि जब से दुनिया शुरू हुई है तब से हम कहानी सुन रहे हैं और हम तब से कहानी सुना रहे हैं. जब केव्स में आदि मानव रहते थे और जो मेल थे वो जब शिकार के लिए जाते थे, तो आने के बाद जो महिलाएं थी उनको केव पेंटिंग के द्वारा केव पर वो पूरी कहानी अंकित करके दिखाते थे, जो मुझे लगता है जब भाषा भी नहीं थी, लैंग्वेज भी नहीं थी, तो वो एक पहला एक वीडियो प्रेजेंटेशन था विदाउट ऑडियो,
जिसमें कैसे हमने शिकार किया, वो केव पेंटिंग्स आज तक हमारे पास है, वो टेलीविजन, वो स्क्रीन, वो मीडिया आज तक हमारे पास है जिसमें हम उन कहानियों को देखते हैं। तो ये एक ऐसा मीडिया है, अभी जैसे लॉकडाउन की वजह से सिनेमा हॉल बंद है, थिएटर्स बंद है, लेकिन फिर भी OTT प्लेटफॉर्म जो पिछले 5-6 साल से बहुत अच्छा ग्रोथ हुआ है, जिसमें OTT प्लेटफॉर्म पर सारी फिल्म्स रिलीज हो रही हैं और लोग OTT प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, तो ये एक बहुत अच्छा मीडिया है जहाँ पर हम करियर बना सकते हैं, जहाँ पर हम एज ए प्रोफेशनल आ सकते हैं। तो मैं जो सबसे पहली चीज़ जनरली मैं लोगों से बोलता भी हूँ कि जब हम फिल्म इंडस्ट्री की बात करते हैं तो ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जो मुंबई शहर में होती है ना, तो इसके लिए हम कहीं भी हों, इंडिया में हम किसी भी शहर में रहते हों, रायपुर में, जबलपुर में, भोपाल में, जयपुर में, जोधपुर में, जब फिल्म मेकिंग की हम बात करते हैं तो हमें मुंबई आना पड़ता है। तो इट्स मोर करियर ओरिएंटेड थिंग, तो हमें इस शहर में, इस प्रोफेशन में, इस फील्ड में किन किन चीज़ों को लेकर तैयारी करनी है, किन किन बातों को हमें ध्यान रखना है। और चूंकि मैं भी इंदौर जैसे एक शहर से मुंबई आया था 2005 में, और फिर ये 15 साल अपने मैंने अपने उस मुंबई शहर में अलग अलग तरह से निकाले। श्रेया क्रिएशंस करके एक प्रोडक्शन हाउस था जहाँ पर रणबीर रानो स्टूडियो नेक्स्ट पर एक सीरियल था जिसमें डायरेक्शन टीम से मैंने शुरुआत की, और आज ट्विन फ्लेम पिक्चर्स के नाम से हम लोगों का एक प्रोडक्शन हाउस है जिसमें हमने अभी फिलहाल ही विजय राज के साथ फेरस करके एक फिल्म कंप्लीट की है, और हमारा टारगेट भी OTT प्लेटफॉर्म है जहां हम नए टैलेंट को और नए लोगों को आगे लेकर आए और OTT के लिए हम अच्छे से अच्छा कॉन्टेंट डेवलप करें। तो जब हम बात करते हैं करियर की, जैसे कि हमारा टॉपिक भी है आज का, हम इस प्रोफेशन की बात करते हैं, हम इस करियर की बात करते हैं, तो बहुत सारे एस्पेक्ट्स आते हैं। सबसे पहले तो जब हम फिल्म इंडस्ट्री, फिल्म मेकिंग और मीडिया में आने की बात करते हैं तो बहुत सारी ब्रांचेज हैं इसकी। राइटिंग, जहाँ से चीज़ें शुरू होती हैं, तो राइटिंग अब वो मीडिया प्लेटफॉर्म सिनेमा हो, टेलीविज़न हो, OTT हो, इवन न्यूज़ रूम क्यों ना हो, राइटिंग एक सबसे बड़ा एलिमेंट है हर चीज़ का, क्योंकि राइटिंग से ही चीज़ें शुरू होती हैं, राइटिंग से ही इनिशिएट होती हैं चीज़ें, और यहीं से आगे जब तक लिखा हुआ पेपर पे नहीं होगा, उसको बोलना, उसको परफॉर्म करना, उसको कैमरे के सामने पेश करना उतना ही मुश्किल होगा। तो राइटिंग एक सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है जिसके लिए मेरा ज़्यादातर लोगों को, चाहे आप डायरेक्शन, एक्टिंग, प्रोडक्शन, एडिटिंग, किसी भी फील्ड में जाने वाले हो, आप राइटिंग वाला जो एक एलिमेंट है उसको यूज़ कीजिए, आप लिखिए, आप कोशिश कीजिए, आपकी डायरी आप लिख सकते हैं, आपके लाइफ के जो अच्छे मोमेंट्स हैं, जो सैड मोमेंट्स हैं वो आप लिख सकते हैं, आप कोशिश कीजिए, अगर रोज़ नहीं लिख सकते तो हफ्ते में एक दिन निकाल कर 1 घंटा लिखना शुरू कीजिए। तो क्योंकि जब हम मीडिया की बात करते हैं तो इट्स ए एक्सप्रेसिव थिंग, यहाँ हम एक्सप्रेस करते हैं हमारे इमोशन, यहाँ हम एक्सप्रेस करते हैं कहानियाँ, यहाँ हम एक्सप्रेस करते हैं रिलेशनशिप। तो जब आप प्रैक्टिस करते हैं लिखने की, जब आप राइटिंग शुरू करते हैं, तो एक एक्सप्रेशन वाला जो आपका रिहर्सल है वो शुरू हो जाती है। कहीं ना कहीं आप अपने थॉट्स को, कहीं ना कहीं आप अपने शब्दों को, कहीं ना कहीं उन वर्ड्स को जब आप पेपर पे लिखना शुरू करते हैं तो एक्सप्रेशन वाला एक फील आपका शुरू हो जाता है। उसके बाद फिर राइटिंग के बाद अगर हम देखते हैं तो डायरेक्शन है, सिनेमाटोग्राफी है, एडिटिंग है, प्रोडक्शन है, तो बहुत फास्ट मीडिया है। और अब जब हम OTT चैनल पे हम आते हैं तो मास्कॉम स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं OTT प्लेटफॉर्म पर। एक्विजिशन डिपार्टमेंट एक होता है जहाँ पर फिल्म को एक्वायर किया जाता है, कंटेंट को देखा जाता है। स्ट्रेटेजी डिपार्टमेंट एक होता है जहाँ पर कंटेंट को लेकर स्ट्रेटेजी बनाई जाती है। राइटर्स रूम होता है जहाँ पर कंटेंट डेवलप किया जाता है। टेक्निकल बहुत सारे पोस्ट होती हैं, टेक्निकल पोस्ट बहुत सारी होती है, लाइटिंग को लेकर बहुत सारी पोस्ट होती हैं, डायरेक्शन में टेक्निकल पोस्ट कुछ होती हैं, DOPs और कैमरा को लेकर बहुत सारी टेक्निकल बातें होती हैं। तो OTT प्लेटफॉर्म हो या सिनेमा हो, बहुत
वास्ट मीडिया और बहुत वास्ट प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप अपने टैलेंट को, जहाँ पर आप अपने प्रोफेशन को निखार सकते हैं। तो लेकिन हाँ, अब जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैं ज़्यादातर लोगों को बोलता हूँ, कहता हूँ, उनको ध्यान भी रखना चाहिए कि ये एक प्रोफेशन से ज़्यादा करियर ओरिएंटेड फील्ड है ना। इट्स नॉट लाइक अ डॉक्टर और अ इंजीनियर और अ जॉब प्रोफाइल, जहाँ हम हमारे ही शहर में रहते हैं, हमारा एक घर होता है, हमारे पेरेंट्स हैं, हम कब उठते हैं, कब घर जाते हैं, कब सोते हैं, कोई हमें उस बात को लेके कोई फिक्र या कोई टेंशन नहीं होती। ना हमें घर का रेंट देना होता है, ना हमें इस बात की फिक्र होती कि घर में खाना कहाँ से आ रहा है। लेकिन जब आप मुंबई जैसे शहर में इस मीडिया फील्ड में आते हैं, तो यहाँ पर आपको घर के रेंट से लेकर तो सुबह की चाय तक की एक टेंशन होती है। तो उसके लिए आपको अपनी तैयारी, अपनी खुद की तैयारी को बहुत अच्छे से करना है। एक मजबूती के साथ आपको यहाँ आना है। आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बहुत हाई होना चाहिए, और नॉलेज आपको इस फील्ड का जितना ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ जहाँ से मिलता है उस नॉलेज को आपको गेन करके यहाँ आना पड़ता है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि ये करियर ओरिएंटेड ज़्यादा है, कि कई बार कई इंडस्ट्री के लोग हैं, जैसे हमारे सुभाष घई साहब थे जो एक्टर बनने आए थे, सलीम खान एक्टर बनने आए थे, वो लोग सलीम खान राइटर बने, सुभाष घई डायरेक्टर बन गए। तो कई बार ऐसा होता है कि इस इंडस्ट्री में हम एक प्रोफेशन को लेकर तो जाते हैं, बट कैरियर हमारा उस प्रोफेशन को छोड़ के किसी और प्रोफेशन में बन जाता है। ऐसे बहुत सारे डेविड धवन हैं जिन्होंने एडिटिंग FTII से की थी, और एडिटिंग के बाद जब वो फिल्म इंडस्ट्री में आए तो डायरेक्टर बन गए। तो सतीश कौशिक हैं जो बाद में डायरेक्टर बन गए, एक्टिंग से शुरू किया था। तो कई लोग हैं जो प्रोफेशनली तो कुछ और करना चाहते हैं, लेकिन जब इंडस्ट्री में आते हैं तो कैरियर उनका किसी भी फील्ड में बन जाता है। तो ये भी चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि हमें इस इंडस्ट्री में, कैरियर ओरिएंटेड इंडस्ट्री है, बहुत सारी ब्रांचेज हैं इसकी, तो अपने आप को हमें ओपन रखना है कि हम ओपन रहें इस बात को लेकर कि हाँ, अगर मुझे इस इंडस्ट्री में आना है, मीडिया इंडस्ट्री में आना है, और मैं अगर क्रिएटिवली इन्वॉल्व होना चाहता हूँ, तो राइटिंग, डायरेक्शन, अभी क्रिएटिव प्रोड्यूसर करके एक पोस्ट आई है, सुपरवाइजिंग प्रोड्यूसर एक पोस्ट है जहाँ क्रिएटिविटी की ज़रूरत होती है, कंटेंट क्रिएशन वाले लोग होते हैं। तो आप क्रिएटिव फील्ड में, राइटिंग में, डायरेक्शन में, कंटेंट क्रिएशन में कहीं भी अपनी जगह बना सकते हैं। और अगर आपको मैनेजमेंट ज़्यादा अच्छी तरह से आता है, या अगर आपको लगता है कि हाँ आप एक अच्छे मैनेजर हैं, या आप प्रोडक्शन बहुत अच्छे से कर सकते हैं, तो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर या लाइन प्रोड्यूसर या एसोसिएट प्रोड्यूसर, इस तरह की बहुत सारी पोस्ट हैं जहाँ पर आप अपनी प्रोडक्शन स्किल दिखा सकते हैं। आर्ट डायरेक्शन है जहाँ पर आप अपना आर्टिस्टिक जो प्रोफेशन है, या आर्टिस्टिक जो आपकी हॉबीज हैं आर्ट को लेकर, उनको आप बढ़ाकर आर्ट डायरेक्शन की टीम में आप जा सकते हैं। तो वहाँ पर आप लोग, एक आर्ट डायरेक्शन डिपार्टमेंट होता है जो इस बात का ध्यान रखता है सेट पर कि फ्रेम में किस तरह से वो फ्रेम खूबसूरत दिखे, किस तरह से वो फ्रेम इम्प्रेसिव दिखे, कलर कॉम्बिनेशन क्या होगा, प्रॉप्स क्या होंगी, उन प्रॉपर्टीज का डायमेंशन कैसा होगा, इस फ्रेम में वो प्रॉपर्टी कैसी दिखती है, तो विजुअली और कितना वो प्रॉपर्टी या वो सेट कितना ऑथेंटिक होगा। तो उसको ऑथेंटिक बनाने के लिए, उसको विजुअली उसको एनहांस करने के लिए आर्ट डायरेक्टर्स होते हैं, आर्ट के लोग होते हैं। तो ये एक फील्ड है जहाँ पर आप आर्ट में भी अपना करियर बना सकते हैं, राइटिंग में भी आप अपना करियर बना सकते हैं। डायरेक्टर तो कैप्टन ऑफ द शिप होता ही है, तो डायरेक्शन तो है ही अपने आप में, जो आपको अलग अलग स्टेप्स के साथ एक असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर आप शुरू करते हैं, और फिर फर्स्ट असिस्टेंट होते हैं, सेकंड असिस्टेंट होते हैं, उसके बाद फिर आप एसोसिएट डायरेक्टर होते हैं, फिर आप डायरेक्शन में जाते हैं। अब यहाँ जब हम इस फील्ड की बात करते हैं, वो आर्ट डायरेक्शन हो, सिनेमाटोग्राफी हो, वो राइटिंग हो, वो डायरेक्शन हो, क्रिएटिविटी एक बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसका हमें सबसे ज़्यादा ध्यान रखना होता है। तो क्रिएटिविटी मतलब क्या है? सॉरी, क्रिएटिविटी मतलब क्रिएट करना, जनरेट करना,
वो आइडिया हो सकता है, वो एक सेट की डिज़ाइन हो सकती है, वो एक कैरेक्टर का बिल्डअप हो सकता है, वो एक सीन की स्टार्टिंग हो सकती है। ऐसे बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जहाँ क्रिएटिविटी यूज़ होती है। तो आपको एज ए क्रिएटर बनने के लिए, आपको एज ए क्रिएटिव पर्सन बनने के लिए आसपास आज से अभी से जो भी आपका एनवायरनमेंट है आसपास का, जो भी लोग आपसे मिलते हैं, जिस भी चीज़ को आप देखते हो उस पे आपका कंसंट्रेशन जो है वो आपको बढ़ा के रखना है अभी, है ना। उस कंसंट्रेशन को आप बढ़ाना है, और स्पेशली अगर आप राइटिंग या डायरेक्शन वाली फील्ड में या एक्टिंग वाली फील्ड में आप जाना चाहते हैं, तो फिर आपको उस कंसंट्रेशन और इमेजिनेशन का यूज़ करना है, और आपको उन सिचुएशंस को रिक्रिएट करना है जो शायद आपकी लाइफ में हो रही है अभी, या आपकी लाइफ में जो आप रोज़मर्रा में देखते हो, उन जगहों को आपको बहुत कंसंट्रेशन के साथ देखना है जो आप आसपास देखते हो। सकता है कल को जब आप इस फील्ड में आए, किसी भी डिपार्टमेंट में आप काम करें, हाँ, तो वो सेट, जैसे हम कई बार हॉस्पिटल जाते हैं, कई बार हम लोग कोर्ट जाते हैं, कई बार हम लोग वेजिटेबल मार्केट जाते हैं, है ना, यहाँ, लेकिन हम लोग कभी भी किसी भी चीज़ को ध्यान से नहीं देखते। लेकिन जब हमें रिक्रिएट, जैसे एक फिल्म मुझे अभी याद आ रही है, लम्हा, एक फिल्म थी संजय दत्त और इरफान खान की। लम्हा फिल्म कश्मीर की कहानी थी, लेकिन कश्मीर में सिर्फ 20% शूट हुआ, बाकी पूरा मुंबई में रिक्रिएट किया गया। राकेश ओम प्रकाश मेहरा की फिल्म है दिल्ली सिक्स, दिल्ली सिक्स दिल्ली में 20-25% शूट हुई, बाकी मुंबई में दिल्ली सिक्स का सेट लगाया गया पूरा। तो ऐसी बहुत सारी फिल्म्स, बहुत सारा सीरीज और बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं जिनका सेट लगाया जाता है। तो हम, आप असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, आप राइटर हैं, आप एक्टर हैं, लेकिन आप क्रिएटिव हैं, आपका ऑब्जर्वेशन अच्छा है और आप चीज़ों को अच्छे से देखते समझते हैं, तो आप उस सेट को, उस जगह को एनहांस कर सकते हैं। आज हम जो वेजिटेबल मार्केट जाते हैं, आज हम जो हॉस्पिटल जाते हैं, आज हमने कभी कोर्ट देखा, आज हमने ऑफिस देखा, आज आप लोग जब कॉलेज आते हो तो कॉलेज देखते हो, कैंटीन देखते हो, जब आप इसको ऑब्जर्व करते हो, जब आप इसको देखते हो, अपने माइंड में आप इसको बैठाते हो, और आने वाले 2 साल 3 साल या 5 साल बाद आप किसी शो के, किसी फिल्म के सेट पे होते हो, और एक हॉस्पिटल, एक कॉलेज, एक कैंटीन, कॉलेज कैंटीन भी अगर रिक्रिएट हो रहा है वहाँ, तो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो। आपने अपने कॉलेज के ही कैंटीन को इतने अच्छे से देखा है, तो आपको पता है कि कॉलेज कैंटीन में छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, कि मेन्यू अगर लगा होगा तो कैसे रखा होता है, मेन्यू में क्या लिखा होता है, स्टूडेंट्स कॉलेज कैंटीन की वॉल पे क्या क्या ड्राइंग करते हैं, नहीं करते हैं, कॉलेज कैंटीन में क्या मिलता है, क्या नहीं मिलता है, कॉलेज कैंटीन में जो वेटर होते हैं या ऑनर होता है वो किस तरह से बात करता है ना। और कॉलेज कैंटीन में स्टूडेंट्स जो हैं वो जब उस स्पेस में होते हैं, जो क्लास भी नहीं है, कैंटीन में खाने में खा रहे हैं कुछ, तो उनका बिहेवियर क्या होता है, तो वो अगर ऑब्जर्वेशन आपने अच्छे से किया है, तो आप बहुत सारी जगह उस सेट पे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। उस कंट्रीब्यूशन से क्या होता है ना, उस कंट्रीब्यूशन से आपकी एक सीरियसनेस, आपकी एक क्रिएटिविटी और आपका एक पार्टिसिपेशन दिखता है, वो आपको टीम में और मजबूत करता है। तो क्रिएटिविटी के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन आप अपना अच्छा रखिए, इमेजिनेशन आप अपनी अच्छी रखिए, रीडिंग पे सबसे ज़्यादा आप ध्यान दीजिए, क्योंकि तो कई बार हम बहुत सारी चीज़ों को विजुअली नहीं देख पाते, हम जा नहीं पाते, उतना घूम नहीं पाते, लेकिन जब हम रीडिंग करते हैं, जब हम पढ़ते हैं, जब हम नॉवेल्स पढ़ते हैं, जब हम स्टोरीज पढ़ते हैं, जब हम लिटरेचर पढ़ते हैं, जब हम वर्ल्ड लिटरेचर पढ़ते हैं, अलग अलग लैंग्वेज के लिटरेचर पढ़ते हैं, तो वो कल्चर हमें समझ में आता है, वो लैंग्वेज हमें समझ में आती है, और बहुत सारे विजुअल्स, डिस्क्रिप्शन जो उसमें होता है वो हमें समझ में आता है। तो हमारा कंसंट्रेशन लेवल अगर अच्छा है, हम अच्छे से कंसंट्रेट करते हैं, तो इन सारी चीज़ों को हम हमारी इस मीडिया वाली लाइफ में, इस प्रोफेशन में, इस करियर में कहीं ना कहीं यूज़ करते हैं। तो ये एक क्रिएटिविटी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका ऑब्जर्वेशन आप अच्छा रखें। आप बस में बैठते हैं, आप ऑटो में बैठते हैं, आप अपनी गाड़ी से जाते हैं, आप टू व्हीलर का यूज़ करते हैं, है ना। बहुत सारी फिल्म्स हैं, अभी गैंग्स ऑफ वासेपुर जैसी एक फिल्म है जो बहुत सारे लोगों ने देखी होगी, उसमें स्कूटर पर एक चेजिंग है राजकुमार राव की, तो
तो स्कूटर का बीच में बंद होना, उस पर किक लगाना, वो सब डायरेक्टर का वो ऑब्जर्वेशन है जो उसने देखा हुआ है कि हाँ एक स्कूटर का बिहेवियर क्या होता है। और अगर मैं अपने विजुअल में, अपने कंटेंट में, अपनी सीरीज में या फिल्म में उस स्कूटर का मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो उसके बिहेवियर को मैं कितना ऑथेंटिक बता सकता हूँ। तो वो जो बिहेवियर है, अब वो नॉन लिविंग थिंग है स्कूटर, स्कूटर एक नॉन लिविंग थिंग है, बट उस स्कूटर का एक अपना बिहेवियर है, उसको झुकाना, झुका के किक मारना, किक मार के गियर में लेना, चलाना, ऐसे ही हर एक चीज का एक बिहेवियर होता है। वो ऑब्जर्वेशन आपका जितना स्ट्रांग होगा, उतना ही आपका विजुअल, उतना ही आपका शॉट, उतना ही आपका सीन ऑथेंटिक होगा। तो ऑथेंटिक इवन कॉस्ट्यूम, हम बहुत सारी फिल्में हम देखते हैं, बहुत सारे सीरीज हम लोग देखते हैं, इवन अभी जो न्यूज़ में भी हम देखेंगे तो बहुत सारी स्टोरीज हम लोग देखते हैं, न्यूज़ रूम में भी हम लोग देखते हैं। कॉस्ट्यूम एक बहुत इम्पोर्टेंट एलिमेंट है, कि जो कॉस्ट्यूम एक कैरेक्टर, उस कैरेक्टर के बिहेवियर पर वो कॉस्ट्यूम कितना सूट करता है, नहीं करता है। उस कैरेक्टर के रिलीजियस बैकग्राउंड की हम बात कर लें, हम उस कैरेक्टर के सोशल बैकग्राउंड की, इकोनॉमिकल बैकग्राउंड की हम बात कर लें, तो जब हमारा ऑब्जर्वेशन स्ट्रांग होता है तो हम उस कैरेक्टर के कॉस्ट्यूम जैसी चीज़, उसके शूज़, उसकी एसेसरीज, उसका आउटलुक, उन सारी चीज़ों को हम ऑथेंटिक करते जाते हैं। तो जितना नॉलेज, जितना एज ए क्रिएटिव स्टूडेंट बोलूँगा मैं, क्रिएटिव पर्सन नहीं बोलूँगा मैं, क्रिएटिव स्टूडेंट, क्योंकि क्रिएटिविटी एक ऐसी चीज़ है जो हम हमेशा लर्न करते। तो एज ए क्रिएटिव स्टूडेंट जितना नॉलेज हम लोग गेन करेंगे, जितना नॉलेज हम लोग लेंगे, वो विजुअली जो हमने देखा है, जो वो हमने सुना हुआ है ना, वो हमने बोला हुआ भी है। तो कई बार बहुत सारी बातें हैं जो हम बोल तो देते हैं और हम खुद भी नहीं सुनते हमने क्या बोला, तो हमें खुद भी सुनना है कि हम क्या बोल रहे हैं। तो आंखों से हमने क्या देखा, कानों से हमने क्या सुना, हमने क्या बोला, हमने किन वर्ड्स का यूज किया, हमने किस तरह से किसी को कोई बात समझाई तो क्या समझाई, हमने गुस्सा किया तो क्या बोला। तो ये सारे छोटे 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 एलिमेंट्स जब जमा होते हैं तो ये फिर एक बड़ा रूप लेते हैं और आपके विजुअल को ऑथेंटिक बनाते हैं। कि अगर आप एक ऑफिस की बात करते हैं, कॉरपोरेट ऑफिस के विजुअल की बात करते हैं, और आपने अपनी लाइफ में आप 10 बार कॉरपोरेट ऑफिस में गए हैं, लेकिन आपने कभी उसको ऑब्जर्व नहीं किया, आपको पता भी नहीं है कॉरपोरेट कॉरपोरेट ऑफिस में वॉल पे क्या कलर होता है, चेयर्स क्या होती हैं, ऑफिस में लोग किस कॉस्ट्यूम में होते हैं, यूनिफॉर्म में होते हैं या अपने कॉस्ट्यूम में होते हैं, किस तरह से उनका बिहेवियर होता है, डेस्क कैसी होती है, अगर आपने उसको ऑब्जर्व नहीं किया है और एक आर डायरेक्टर आपको वो कॉरपोरेट ऑफिस बना के देता है, तो आपका इनपुट उसमें जीरो होता है। लेकिन हाँ, अगर आपने उसको ऑब्जर्व किया हुआ है, आपने उसको देखा हुआ है, आपने उसको कॉन्सेंट्रेट किया था जब भी आप उस कॉरपोरेट ऑफिस में गए थे, वो वॉल कलर हो, डेस्क हो, बहुत सारी चीजें हो, वो जब आपने देखा होगा तो आप वहाँ वो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो अच्छा, जैसा भी कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं, बट मुझे लगता है जैसा सर ने बोला कि Q&A सेशन हम लोग रखेंगे थोड़ा सा एंड की तरफ जब हम लोग जाएंगे, तो मैं बस थोड़ी सी कोशिश कर रहा हूँ कि इस मीडिया में आने के लिए हमें वो बेसिक चीजें क्या चाहिए जो हमें इस मीडिया में हमारे करियर को बनाने में हेल्प करती है। तो मुझे लगता है कि ये एक जो हमारा कंसंट्रेशन और ऑब्जर्वेशन पावर है, ये हमें बहुत हेल्प कर रहा है। दूसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैंने पर्सनल लर्न की है और जो मुझे लगता है मीडिया के बहुत सारे लोग शेयर भी नहीं करते, बहुत सारे लोग बताते भी नहीं है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, वो है टीम वर्क। टीम वर्क एक ऐसा बिहेवियर है, वो टीम वर्क एक ऐसा कैरेक्टर है जो आपको आपके करियर को आगे बढ़ाने में सबसे अहम भूमिका अदा करता है। आप कितने भी टैलेंटेड हैं, आपको कितना भी नॉलेज है, आपको कितना भी एक्सपीरियंस है, लेकिन अगर आप टीम वर्क में बिलीव नहीं करते, अगर आप टीम के साथ काम नहीं कर सकते, तो इस मीडिया में आपके लिए बहुत सारी मुश्किलें हो जाएंगी। क्यों?
क्योंकि जब हम लोग फिल्म बनाते हैं, हम लोग मेरा मैंने अपना करियर जो शुरू किया था वो टेलीविज़न कमर्शियल से किया था। वैसे तो मैंने रणवीर आनू सीरियल था सबसे पहले, बट उसमें मुझे इतना एक्सपोजर नहीं मिला जितना टेलीविज़न कमर्शियल में हुआ। जब हम एक टेलीविज़न कमर्शियल शुरू करते हैं, जहाँ मैंने इस टीम वर्क को बहुत करीब से देखा, बहुत नज़दीक से देखा और इसको समझा, जहाँ एक एजेंसी होती है, एजेंसी के क्रिएटिव डायरेक्टर क्लाइंट के साथ एक स्क्रिप्ट को अप्रूव कराते हैं, उसके बाद प्रोडक्शन के लिए जब वो स्क्रिप्ट हमारे पास आती है, तो डायरेक्टर के साथ, आर्ट डायरेक्टर के साथ, कास्टिंग डायरेक्टर के साथ, डीओपी के साथ, एजेंसी के साथ और क्लाइंट के साथ, इन सब के साथ मिलकर हमें इस तरह से टीम में काम करना होता है कि हम लोग उस आउटपुट को जो हम शूट करने वाले हैं, उस आउटपुट को हम बेस्ट बना सकें। तो टीम वर्क एक बहुत इम्पॉर्टेंट आपका एस्पेक्ट है, जो मुझे लगता है टैलेंट होने के बाद भी कई लोग इस फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे हैं जिनमें टैलेंट ज़्यादा नहीं है, बट टीम में काम करते हैं, टीम का हिस्सा होते हैं, टीम में कंट्रीब्यूट करते हैं और जो भी फाइनल प्रोडक्ट होता है उसको एनहांस करते हैं। तो टीम वर्क एक ऐसा बिहेवियर, एक ऐसा कैरेक्टर है जो आपको अपने आप में डेवलप करना है। अभी राइटिंग को लेकर भी सवाल पूछा गया था, तो राइटिंग में सबसे ज़्यादा टीम वर्क हो गया है अभी, क्योंकि तो पिछले 10-12 साल में जब से हॉलीवुड की फिल्म हम लोग देख रहे हैं, तो जब से हम लोग हॉलीवुड की फिल्म देख रहे हैं, तो अभी कई ऑडियंस ऐसी हैं जो दे वॉच हॉलीवुड मूवीज इन इंग्लिश। सो अब दिस इज नॉट दैट टाइम, है ना, व्हेन वी आर वेटिंग टू मूवीज कम व्हेन इट कम्स इन डब, कि भाई हिंदी में आएगी तो मैं देखूंगा, है ना। तो पिछले 10-12 साल से बहुत सारी ऑडियंस है जो इंग्लिश फिल्म इंग्लिश में देखती है, तो जो ऑडियंस का लेवल है वो इतना ऊपर आ चुका है कि अब एक एक राइटर के बस की बात नहीं है कि वो पूरी सीरीज या वो पूरी फिल्म लिख ले, ठीक है। तो यहाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है टीम वर्क की, जिसमें स्टोरी के लिए भी 2 या 3 लोग होते हैं, स्क्रीन प्ले के लिए भी 2-3 लोग होते हैं, डायलॉग्स के लिए भी 2-3 लोग होते हैं, और एक राइटर रूम होता है खास तौर से सीरीज में। जब व्हेन यू सॉ द वेब सीरीज इन एनी प्लेटफॉर्म, सो इन एंड क्रेडिट्स यू विल सी द राइटर रूम, सो देयर इज ए क्रेडिट ऑफ राइटर्स रूम जिसमें 2, 3, 4 लोगों के नाम होते हैं। वो राइटर रूम स्पेसिफिकली दे डिजाइन दैट राइटर रूम एज पर द जॉनर। इफ द सीरीज जॉनर इज लाइक थ्रिलर, सो थ्रिलर के जो स्पेशलिस्ट राइटर होते हैं दे आर इन दैट राइटर रूम। अगर वो जॉनर कॉमेडी है, वो जॉनर ड्रामा है, तो वो स्पेसिफिक राइटर्स उस राइटर रूम में होते हैं, वो राइटर्स जो हैं उस राइटर रूम में आके उसको एनहांस करते हैं। फिर डायरेक्शन की भी हम अगर बात करेंगे तो वो भी टीम वर्क है। आज आपकी डायरेक्शन टीम होती है, उसका कंट्रीब्यूशन होता है, डायरेक्शन टीम का एक कंट्रीब्यूशन होता है। प्रोडक्शन की हम बात करेंगे तो प्रोडक्शन कंट्रोलर, प्रोडक्शन असिस्टेंट, प्रोडक्शन मैनेजर, लाइन प्रोड्यूसर, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर, ये एक 5-6 लोगों की ऐसी टीम होती है जो उसको एनहांस करती है। तो ये जो टीम वर्क है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है हमें समझना। जब हम शूट करते हैं एक फिल्म, जब हम शूट करते हैं एक सीरीज, जब हम शूट करते हैं कमर्शियल, तो सेट पर 100+ लोग होते हैं, 120, 130, 125, 165, इंक्लूडिंग एक्टर्स, इंक्लूडिंग एचओडीज, इंक्लूडिंग स्पॉट बॉय, इंक्लूडिंग लाइट मैन, इंक्लूडिंग सेटिंग गाइज, इंक्लूडिंग जूनियर्स। तो 100+ लोगों की एक टीम होती है एक दिन का जब शूट होता है, उस टीम में 100+ जो लोग होते हैं जो अलग अलग साइकोलॉजी के हैं, अलग अलग मेंटल स्टेटस के हैं, उनके साथ आपको कोऑर्डिनेट करना है, शूट करना है। एक फिल्म का शूट अगर हम करते हैं तो 35 डेज टू 70 डेज, 80 डेज का शूट होता है, तो मिनिमम 30-35 डेज तक आपको 100+ लोगों के साथ काम करना है, 50 डेज तक आपको 100+ लोगों के साथ काम करना है। सीरीज अगर शूट होती तो 100-120 डेज तक सीरीज जाती है, तो इतने दिन तक
इतनी बड़ी टीम के साथ काम करना, ये तभी पॉसिबल होता है जब आपने टीम वर्क को समझा हुआ है, जब आप उस टीम वर्क की वैल्यू को, उस टीम वर्क की अहमियत को समझते हैं। तो क्रिएटिविटी के लिए, टीम में रहने के लिए, कैरियर को एनहांस करने के लिए टीम वर्क एक ऐसी चीज़ है जो आपको उस बिहेवियर को अभी से अपने अंदर आपको डेवलप करना है। आप जो भी काम करते हैं, आप स्टूडेंट फिल्म भी अगर बना रहे हैं, आप कुछ लिख रहे हैं, आप कुछ क्रिएट कर रहे हैं, तो कोशिश कीजिए अपने किसी एक साथी को, दो या तीन नहीं भी करेंगे तो कोशिश कीजिए अपने किसी एक साथी को जोड़िए। उस वो जो भी क्रिएट कर रहा है, वो अगर कुछ फिल्म बना रहा है, कोई शॉर्ट फिल्म प्लान कर रहा है, कुछ राइटिंग प्लान कर रहा है, तो आप उसको हेल्प कीजिए, वो आपको हेल्प करे, और कोशिश कीजिए कि आप दो लोग तीन लोग मिलकर जो भी आप शूट करने वाले हैं, जो भी आप प्रोडक्ट बनाने वाले हैं, उसको मिलकर बनाइए। तो आप देखिए कि वो कितना अच्छा होता है, वो कितना पॉलिश्ड होता है, उसकी अपील कितनी ज़्यादा होती है। तो टीम वर्क एक ऐसी चीज़ है जो इस करियर के लिए आपको बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स है, जिसमें आप टीम में काम करना जब आप सीखते हैं। क्यों? क्योंकि एक फिल्म की जो जर्नी होती है वो 8 मंथ्स टू 12 मंथ्स, मिनिमम 7-8 मंथ्स एक फिल्म की जर्नी होती है, फ्रॉम राइटिंग टू फर्स्ट कॉपी। उस 8 टू 12 मंथ की जर्नी में आपका जो बिहेवियर है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द टैलेंट हियर, है ना, आई एम टॉकिंग अबाउट द नेचर एंड बिहेवियर अपार्ट फ्रॉम टैलेंट। तो वो जो आपका बिहेवियर है, इफ इट सपोर्ट टू टीम वर्क, तो आप पूरे प्रोजेक्ट में रहते हैं। जहाँ वो इंडिपेंडेंट वाला फील आ जाता है, जहाँ खुद वाली बात आ जाती है, वहां पर जब आप वो 100+ लोगों के साथ काम करते हैं, तो आप अपने आप को अनईजी फील करते हैं, और वो अनईजीनेस आपकी फ्लोर पे, सेट पे काम करते वक्त भी दिखती है। तो बड़ा मुश्किल होता है 6 महीना 7 महीना या 12 महीना जो 1 साल का पूरा प्रोजेक्ट होता है, उस पूरे प्रोजेक्ट को कैरी करना। तो टीम में काम करने की आदत, जो मुझे लगता है वो हर मीडिया स्टूडेंट को, टीम में काम करने की आदत हर उस स्टूडेंट को, हर उस बंदे को होनी चाहिए जो फिल्म इंडस्ट्री में अपना करियर बनाने के बारे में सोचते हैं। कुछ क्वेश्चन अगर होंगे सर तो हम लोग बात कर सकते हैं। So, thank you so much. So, once again, so before I'm going to hand over to Mr. Surinder, my colleague, for the Q&A, Mr. Amjad, let me, because the participants are from across the country, let me tell you that Amity School of Communication, that means we at Amity School of Communication, we are having, that means wonderful faculty members who train the students in different aspects. That means our students, that they are, that means doing good in print media, be it print, be it electronic, or be it in filmmaking. Even if some of our students, they have produced a number of good documentaries and short films, and where they have placed in national as well as the regional platforms, and they have been appreciated for their commendable work which they have done. So now I request Mr. Surinder, my colleague, to take up some questions to Mr. Amjad, and that would be more better. Mr. Surinder, over to you. Mr. Surinder, your mic is mute. Surinder, unmute. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Fine, fine. Now over to you. Sir, Amjad, sir, we have a question from Mr. Sunil. He says that, sir, how do we shoot a short film with a mobile phone? And is there any specific app which should be used for shooting a short film with a mobile phone? Yeah. So, Surinder, sir, yeah, they can shoot the movie on mobile, but the movie format, so it's a visual media, so they have to use the lenses. So there is so many lenses are in the market. They can purchase that lenses. They have to try to shoot on 4K. So 4K, it's a good resolution basically. So they have to shoot in 4K, and they can use the lenses. So from Amazon to Flipkart, they can search the set of lenses. There is 3 to 5 lenses are there. So they can like attach that lens to their camera and they can shoot. Second thing, the what's the problem with shooting? What the problem to shoot with mobile is the audio.
So they have to purchase an audio recorder separately. So if they'll purchase a Sony or Philips or any audio recorder, so they have to shoot the video with a mobile and they have to record the audio on audio recorder. On editing table, they can put they together. Can match the timeline. So everyone knows the clip thing, na? So the initially and right now, the initially film shoot on the camera and audio shoot on the Nagra. And the clip are there because with the help of clip, they match the sound cut. So, they can use a clip, they'll shoot a movie on mobile with the attachable lenses. There are set of 3 or 5 lenses and they should purchase the audio recorder and they have to record the voice in audio recorder and they can punch the audio and video on editing. Thank you, sir. The next question we have from Mr. Abhay. He says that nowadays there are more web series with the same cost as a cost of a film ticket. So can we expect that the movie can also come as like the web series storyline? So many movies are there, like Gangs of Wasseypur. And if you watch Gangs of Wasseypur, the story is like a web series. So many films like Aankho Dekhi, if you watch Aankho Dekhi, and it's not a commercial content. So it's not a Aankho Dekhi, that Sanjay Mishra's film Aankho Dekhi. And there are so many films, they have good content, they are not commercial. Like Tumbaad, if you watch Tumbaad. So Tumbaad's content is also like series content. Right, sir. Okay, sir. So next we have a question from Mr. Amjad Vacha. He says that you said to Mumbai with given set of qualities and with a finance to see oneself set for struggle. Don't you feel many great actors and writers who had reached up to the top were once having empty pockets and then they had to sleep in the pavements, railway stations and struggle to achieve their best of talents? So he questions that whether empty pockets boost the determination to excel and win the battle of showbiz in Mumbai. Okay. No, it's not necessary. If we talk about the Shah Rukh Khan and the actor that come with empty pocket, na, it's like Sachin Tendulkar or Dhirubhai Ambani's story, na, zero to hero story. So it's not about only the talent, na, it's about the character and behavior. Basically, if you have that character behavior, you can start from zero. But it's good if you have money in your account, so you can survive in this city right now. Na? So it's a very expensive city. If you wake up in the morning, you need a tea. So you have to pay 10 rupees for the cup of tea. And if you don't have 10 rupees in your account, so your mind is not stable. Eh, na? So you think about the money, about the survival, about the other thing. So that stories is like Ambani story or Tendulkar stories and stories. That stories are achievements stories, basically. So if you have that much courage and determination, so you can come, you can start from zero. But I suggest either you have a nice amount in your account or if you can come, if you have a other source of income. One of my friend is a designer. He want to become an actor. He is a designer. He came to the Mumbai, start designing in night and struggle in morning. He earns from designing and struggle in the morning. Right now, he is a good actor in television. Doing good in television. Okay, sir, we have a next question from Dr. Archana. She asked that if she wants to be a script writer, then what are the major things which are to be kept in the mind to be a script writer for a movie? What are the major things to be kept in the mind? So first, the important thing is जो स्क्रिप्ट राइटिंग के लिए स्पेसिफिकली जो मैं लोगों को बोलता हूँ कि जो बन रहा है वैसा नहीं करना है. सो मोस्ट ऑफ द फिल्म मेकर, मोस्ट ऑफ द राइटर्स थिंग इज कि यही तो फिल्म में होता है ना, यही मैंने लिखा है.
वो ऑलरेडी जो हो चुका है वही हम लोग सोचते हैं, वही हम लोग लिखते हैं. सो ये नहीं होना चाहिए. नया नया कुछ सोचेंगे, नया हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, नया थॉट हो सकता है, नया इंसिडेंट हो सकता है, नया कोई आपने अपनी लाइफ में कोई ऐसी बात देखी है जो आपको लगता है कि हाँ इसको मुझे फिल्म में या सीरीज में कन्वर्ट करना है. तो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज इनोवेटिव एंड न्यू थॉट. लाइक बधाई हो, बिफोर बधाई हो द फिल्म स्टोरीज आर डिफरेंट ना, लाइक विकी डोनर, लाइक बधाई हो, सो दे हैव अ डिफरेंट थॉट. तो कोर आइडिया शुड बी डिफरेंट बेसिकली. Sir, now, sir, there is a question from a Mehraj, that's one of our students, a grad student. He asked that what are the challenges that one faces if he comes to Mumbai for acting? Financial crisis is the major thing that if you are financially stable, you can stay here for 2 years, 6 years, 10 years, 30 years, 50 years. So basically, you have to prepare for that thing only. If you are financially sound, or if like said earlier na, if you have a alternate option, if you are you learn the photography na, you can learn photography, you start here photography, wedding photography, model photography, and start your struggle as a actor also. Right, sir. We again have a question from just a second from this Dr. Archana, the same question, the one who asked for the script writing, that how do we actually pick up a story to be shot, sir? That how do we select a specific script? Script for? So for a shoot, sir, how do we actually pick up a specific script? How do we select a script, sir? It's depend on your conviction. Right, like Ram Gopal Varma, there is a director, Ram Gopal Varma. They yes, make sir. Their kind of film. Na? They make he has his own style. And now we have Aditya Chopra, he has his own style. We have Anurag Kashyap, he has his own style. We have Rajkumar Barjatya, he has his own style. So Rajkumar jo Aditya Chopra can't shoot Black Friday, Anurag shoot Kabhi Khushi Kabhi Gham. So it's all depend on your conviction, what kind of story you can tell with your belief and honesty, that story you should choose. So without any influence of any other director, any other successful person, without any influence of any person, आपको अच्छा लगता है आपके घर में 5 साल की बेटी बच्ची है, उसने अगर अपने दादा का ऐनक ढूंढ के दिया, वो इंसिडेंट आपको अच्छा लगता है, यू कैन मेक ए शॉर्ट फिल्म ऑन दैट. इफ यू हैव कॉन्विक्शन ऑफ दैट ग्रैंडफादर एंड ग्रैंड डॉटर रिलेशनशिप, यू कैन मेक ए 5-10 minute शॉर्ट फिल्म ऑन दैट कॉन्टेंट ओनली. सो इट्स ऑल अबाउट योर कॉन्विक्शन. Sir, we again have a next question that says, sir, nowadays parallel cinema is getting extinct day by day due to mainstream cinema. What is your opinion about that? This is a question from one of our grad students from Amity, Kolkata, sir. Yeah. So basically, right now, the parallel cinema, basically the word is not using in our film industry. And after the series things comes, na, this Netflix is here. Amazon is here. So there is no parallel cinema exist. It's not like that कि अब तमस जैसी कोई फिल्म होगी तो कमर्शियल नहीं देखेंगे उसको. अभी तुम्बाड़ जैसी एक फिल्म है, तुम्बाड़ हर कोई देखता है, शिप ऑफ थीसिस लोग देखते हैं. दे वी हैव OTT प्लेटफॉर्म्स वेयर वी कैन वॉच लॉट्स ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ सिनेमाज, डिफरेंट stories we can watch on OTT, and they earn a very good amount of money basically. So they are earning like a commercial film. So I don't think in this time right now there is no commercial or parallel cinema there. People want to watch a authentic story, either it's commercial, either it's parallel. If we are talking about that top 5 superstar, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Shah Rukh Khan, Salman Khan, so they have a huge fan following. So we can't compare the cinema with that fan following. Salman Khan can do anything, people go and watch, because they are the fan of Salman Khan.
इफ सचिन तेंदुलकर स्टार्ट अनफॉलोइंग इफेक्ट, हाँ नहीं सचिन तेंदुलकर स्टार्ट एक्टिंग ना, इफ सचिन सेड कि भाई आई विल डू अ फिल्म एज एन हीरो, सो मेनी सचिन फैन विल गो एंड वॉच दैट मूवी सचिन, दे डोंट बोदर अबाउट द परफॉर्मेंस और एक्टिंग ऑफ सचिन बिकॉज सचिन इज देयर हीरो, दे वॉन्ट टू वॉच सचिन ओनली, सो वी कैंट कंपेयर टू देम, बट येस इफ यू हैव अ गुड स्टोरी, यू हैव द कॉन्विक्शन ऑन योर स्टोरी, यू कैन शूट, यू कैन like telecast or you can put your content on OTT, people will watch. Sir, next we have a question, sir. The person says that, sir, at times we even face disadvantages in teamwork as everyone is not ready to cooperate. So how to overcome this, sir? Everyone in my 10 years career who is not cooperative, usko hum log bahar nikal dete. If person is not cooperate, he'll throw out. Because the reason is in OTT specifically in OTT, there is a creative director, content head, writer, director. So three or four are HODs are there, then a team of writer are there. So without teamwork, we can't do anything here. So you should cooperate anyhow. अगर आप कोऑपरेट नहीं करते हो आप टीम से भी बाहर होते हो, प्रोजेक्ट से भी बाहर होते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम डॉक्टर महेंद्र, ही सेज दैट सर इज बिहेवियर एंड अ कैरेक्टर प्लेड अ वाइटल रोल फॉर क्रिएटिंग अ सुपरहिट फिल्म। या वो सो इट्स ऑल डिपेंड ऑन द सिचुएशंस एंड द कैरेक्टर है ना बेसिकली, सो हाउ यू क्रिएट द ऑथेंटिक सिचुएशंस, हाउ ऑथेंटिक द एक्शन ऑफ दैट character. So in today's time, the authenticity of the story is more important. So next we have is, sir, as you said that many peeps in the industry came up with a different talent, like you gave an example of Mr. Subhash Pai. He came up in the industry to become an actor and ended up to be a writer and director. So how does it work, sir? Is it actually helpful that if we come up for something different, keeping in our mind, and we become something else, sir? Yeah, it's helped. Basically, I myself came to Mumbai to become a director, basically. Okay. And I start Ranveer Rano in as an assistant director. Later on, sure. I feel no, this is not my cup of tea. I have to write and I have to go into creative field and I have to explore the other thing in industry. So it's If you come on the set, जैसे ही आप उस सिस्टम में आते हैं, then you realizes yourself के the thing is fits or not. तो हम में कोई भी हम लोग सोचते हैं एक्टर बनेंगे, डायरेक्टर बनेंगे, राइटर बनेंगे, सिनेमाटोग्राफर बनेंगे, लेकिन जैसे ही सेट पे जाते हैं, if the things are comfortable, you can continue. If you are not feeling comfortable in that scenario, you can switch the profession. Sir, next question we have, sir. This is a person who is working on a horror script. So he asked that how to build a strong character in a particular story as the person is working on a horror script. So can you share some tips? Or is there any company or a production house who can produce these types of short films? In Mumbai, the production houses is not interested in short film basically. So they need at least 100 minute content basically. So on OTT, they need 100 minute content. For the character, agar wo authentic aapko character chahiye, to like if he watched the Tumbaal is a horror film, hai na, to one should watch that Tumbaal for the characterization. So the character, the lead character of the film portray very good character is there. So agar authenticity ki aap baat karte hain character ki, to wo honesty us character mein, us behavior mein hona chahiye. Tumbaal agar aap dekhenge to uska character bahut acha. Sir, next we have a question, sir, that there is a from Mr. Mandala. He says that there is a digital divide in India. And at this scenario, how far is the OTT platforms can be successful, sir? Keeping in mind the digital divide. Can you repeat the question, please?
Sir, he says that there's a lot of digital divide in our country, that is India. So how far can the OTT platforms be successful, sir, keeping in mind the digital divide, sir? Digital device, na? Digital divide. Yes. No, the OTT is a very successful thing today in India. So one of our directors, Shivam Nair, he did Naam Shabana, and he also did a web series, Special Ops for Hotstar. So the budget of the Special Ops is around 60 crore, and Hotstar earn 350 crore from that web series, basically. So Disney Plus collaborate with Hotstar. Abhi 3 days pehle Shimaro Now. Shimaro is a digital platform. Shimaro initiate a Friday film concept. They will release every Friday 2 or 3 films on their OTT platform. Everyone can buy the ticket from Book My Show. Sure. So like a cinema hall, and when you go to cinema hall to buy the ticket and watch the film, Shimaro launches its own platform and doing the same thing for OTT. You have to watch that 100 rupees ticket, and you got the link of that movie for 3 days. The link is activated for you. You can watch in your dining room, your bedroom, anywhere you want. So you can watch the film there. The next question, sir, we have it from Brahma, one of our grad student, Ms. Purva. She asked, sir, that, sir, what do you want to say about nepotism as a very trending topic today? And you just gave an example that star kids are given more response than good actors. Sir, what is your personal views on that, sir? Then it's not a nepotism. If she want to come to Mumbai, she also need the pass out MET student's name and number. She try to contact him or her. Na? So everyone wants to work with their close ones. Hai na? Like Kangana Ranaut, mostly just Kangana said nepotism. But Kangana's manager is her sister, basically. So because anyone can't afford the manager, an outside person to manage his and her business. Na? To break this nepotism, you want to earn the trust, basically. If you earn the trust of producers and director, you will be in their team. Sir, even I had one of my questions, sir. In keeping the questions, I also wanted to throw one of my questions to you, sir. Sir, as we are aware that the current situation in the country, the COVID situation, and recently the production houses in the Mumbai are open, sir. We can see in the TV ads that the daily soaps and everything will be, the new episodes will be telecasted soon. So, sir, in this situation where there are many guidelines which are thrown, we cannot be with the full staff, the full production team cannot be there. So, do you think that will affect the quality of the output, sir? No, it will not affect the quality of output. Basically, for output, we need a specific number of person. Like actor, director, art director, and cinematographer. We shot TVC last week. And with 27, I think team member was there. So earlier we shoot 50, 70 plus crew. And last week we shot with 25 people. But the main thing is your location. In this time, we need an authentic location where we don't have to do more artwork. A location. We shot on a ready location. My DOP is very good. My actor was very good. So with 20 unit of 25, we showed the good content. Right, sir. So one last question, sir. One last question, sir. That is from Mr. Amjad Bacha. He says that people from mass communication, whenever they enter to cinema, the film fraternity expect that entrant to be powerful in writing, that the person should be powerful in writing. Do you feel that what is the best stepwise approach for developing cinematic writing style, sir? Because the person who is from the journalism background, sir, he actually is in a habit of writing news story. So what are the steps which he should follow to be good in cinema writing? That I said earlier, that aapko likhne ki aadat to sabse pehle dalni hai. Sabse pehle likhna hai. Ab now we are talking about the cinematic writing. So cinematic writing is like a little bit exaggerated writing, basically. Sir. So the emotion are exaggerated, the action are exaggerated, the
कैरेक्टर्स बिहेवियर आर एग्जेगरेटेड, तो यू हैव टू डेवलप यूर इमेजिनेशन पावर बेसिकली. सो इफ है लाइक यू शुड आस्क यूर सेल्फ के वॉट इफ दिस कैरेक्टर डू दिस, वॉट इफ द सिचुएशन कम्स लाइक दैट. सो यू हैव टू क्वेश्चन यूर सेल्फ वॉट इफ, वॉट इफ. तो इफ यू ask a question yourself, you will get the answer. Huh. For the cinematic writing, the major thing is that you have to write more and more. You have to write the first draft, keep that draft for 2-3 days. After 2-3 days, you put the draft and rewrite again. Jitna aap usko rewrite karenge, jitna aap usko polish karenge, utna aapko khud ko usme फ्रेश और नई चीज निकलती जाएगी. सर वी आर एंड वी आर फिनिश्ड विद द Q&A सेशन सर. वी हैव ऑलमोस्ट आंसर्ड ऑल द क्वेश्चंस सर. आई हैव ट्राइड टू मर्ज अप इफ द क्वेश्चन वाज सेम, सो आई हैव ट्राइड टू मर्ज अप दोस क्वेश्चंस एंड गेट इनटू अ सिंगल क्वेश्चन. सो वी हैव एंड विद द क्वेश्चन एंड आंसर राउंड सर. एंड आई रियली थैंक यू फॉर स्पेयरिंग योर टाइम एंड शेयरिंग सम वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन विद आवर स्टूडेंट्स सर. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग सर व्हिच आई पर्सनली लर्नड वाज फ्रॉम योर एंड that we can pick up an idea from anywhere we want, sir. Our daily life gives up or strikes us a n number of ideas. It's on the person that what he picks up and where he starts on working from. Yes, yes. Let us pass from anywhere, even sitting inside over here, sitting the background over there, sitting at on your screen, sir. We can get an idea from there itself, sir. Like, we are talking about, one idea sir. Comes in my mind. The short film is webinar. Right, sir. So webinar, you invite a guest and guests are not capable or able to log in. Sure. And there are 100 plus attendees are there, but the guest is not there. And you put a false guest there, and this 1 hour webinar is like comedy things are there, happens are there. Yes, sir. So kuch bhi, matlab it's anything can ignite your creative thought. You sure. should aware only the one thing sure. I'll said that you should aware at all the time. Anything can ignite your creative thoughts. Sure. Kuch bhi, bas aap sochte rahe. Okay, thank you very much, sir. Sir, we are almost running out of time, sir, and as we schedule, we have to be finished in within 1 hour. So sir, I would like to invite Dr. Nayak, sir, Professor Dr. Suresh Nayak, to propose the vote of thanks, sir. Nayak, sir, please. Sir, if you could please, Nayak, sir, please unmute your mic, sir. Sorry, we have 2 minutes to go. So within 2 minutes, as Mr. Amjad was saying, that with 1 minute, 2 minute is also enough to create a movie. So yeah, within 2 minutes, we can talk and we can interact a lot of things. So first of all, I'm really thankful to the guest of this session, the resource person of this session, Mr. Amjad, for joining with us and answering all the queries. That means it was so wonderful. It was so meaningful. And I'm also thankful to my colleague, Mr. Surinder, that he has taken up all the questions very well. And the important thing, I was listening Mr. Amjad very carefully. And because I'm not a scholar of film studies, but still I found that it's very interesting and very informative. And the takeaway of this webinar, what I have learned from this session, and I hope the participants who have joined in this session, 2 to 3 important things which are very important so far as filmmaking is concerned. Filmmaking, that means it includes the passion for, that means if you have the passion for creativity, then filmmaking is the best option. One yes, can say. Yes. And for filmmaking, the most important thing which we require, observation, creativity, and writing. Right. These are the 3 important things which Mr. Amjad insisted in the in his talk. So thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much for joining with us, and thank you so much for spending your valuable time with us. So once again, on behalf of Amity University, thank you so much. Jai Hind, Jai Bharat. Jai I'm also thankful to all.